हेलो फ्रेंड्स, और आज आपके सामने खड़ी है यामा R15 V3 मोटो GP एडिशन। इसका आज हम फुल डिटेल रिव्यू करने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। तो यह इसका फ्रंट देख सकते हैं आप। यहाँ पे विंडशील्ड भी दी गई है और यहाँ पे आपको LED हेडलैम्प दिए गए हैं DRL के साथ में, देख सकते हैं आप यहाँ पे, जो कि काफ़ी बढ़िया है। और ये एलॉय व्हील्स, काफ़ी बढ़िया लुक मिलता है इसमें आपको, देख सकते हैं आप यहाँ पे। इसमें आपको रेडियम भी मिलता है और 17 इंच का टायर मिलेगा आपको। 80/117 का फ्रंट टायर MRF का दिया गया है और 280 mm का इसमें आपको डिस्क ब्रेक मिलेगा और फ्रंट में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे। लिक्विड कूलिंग का ऑप्शन इसमें आपको मिलता है। और ये साइड पैनल देख सकते हैं आप, काफ़ी इसमें जो है ग्राफिक वर्क दिया गया है। यहाँ पे R15 की बेजिंग मिल जाती है आपको, देख सकते हैं आप यहाँ पे। और रेव्स योर हार्ट लिखा हुआ है यहाँ पे। यामा लूप की भी यहाँ पे आपको बेजिंग मिल जाती है। और ये देखते हैं आप, ये सारे आपको यहाँ पे ग्राफिक वर्क देखने को मिल जाते हैं। ये टर्न इंडिकेटर अभी ऑन कर लेते हैं इसको, जैसे आप, क्रिस्टल क्लियर है। और इसमें आपको 155 सीसी का इंजन मिलेगा, जो कि मैक्स पावर देगा आपको 19.3 PS की 10,000 RPM पे, और 15 Nm का टॉर्क देगा आपको 8,500 RPM पे। और इसमें आपको 6 स्पीड का गियर बॉक्स देखने को मिलेगा। 40 से 45 का माइलेज दे देगी ये आराम से। और ये साइड पैनल देख सकते हैं आप। और ये लीवर्स काफ़ी शानदार दिए गए हैं। इसमें केवल आपको सेल्फ का ऑप्शन मिलेगा, किक का ऑप्शन नहीं मिलेगा। और ये एग्जॉस्ट देख सकते हैं आप यहाँ पे, ब्लैक फिनिश दी गई है और सिल्वर फिनिश भी मिल जाती है थोड़ी सी आपको। और रियर में आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा और ये आपका टायर रियर में भी मिलेगा। रियर में डिस्क ब्रेक मिलता है आपको 220 mm का। और यहाँ पे ग्राफिक देखने को मिल जाएगा आपको। और ट्यूबलेस टायर दिए गए इसमें। और यहाँ पे देख सकते हैं आप, मूवी स्टार की बेजिंग दी गई है साइड पैनल पे। और स्प्लिट सीट मिलेगी आपको यहाँ पे। और यामा का लोगो। और पीछे से देख लेते हैं इसको, तो LED टेल लाइट्स मिलेगी आपको इसमें। और ये रिफ्लेक्टर दिया गया है, साइड रिफ्लेक्टर भी दिए गए हैं। नंबर प्लेट के लिए भी लाइट दी गई है, यहाँ पे देख सकते हैं आप। पीछे का लुक भी काफ़ी बढ़िया दिया गया है। और ये साइड देख सकते हैं आप, मूवी स्टार की बेजिंग मिल जाती है यहाँ पे आपको। और ये साइड पैनल लेफ्ट हैंड साइड का। और ये गियर लीवर, 6 स्पीड का गियर बॉक्स मिलता है इसमें आपको। और इधर भी आपको सेम ग्राफिक वर्क देखने को मिलेंगे। 147 किलो इसका वजन है टोटल। और साइड स्टैंड है इसमें, मेन स्टैंड नहीं दिया गया है। और ये मोनोशॉक सस्पेंशन देख सकते हैं आप यहाँ पे। फ्यूल टैंक जो है 11 लीटर का फ्यूल टैंक दिया गया है इसमें आपको। मूवी स्टार की बेजिंग। और ये इसकी चाबी। अब इसको ऑन कर लेते हैं। तो पूरा आपको डिजिटल जो इसका कंसोल मिलता है, 6 स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है इसमें आपको, देखते हैं आप। गियर इंडिकेटर मिल जाता है और RPM मीटर, स्पीडोमीटर मिल जाता है इसमें आपको। फ्यूल मीटर मिल जाएगा। और यहाँ पे ऑन ऑफ के लिए स्विच दिया गया है, इंजन सेल्फ का स्विच दिया गया है। बाकी लाइट के कंट्रोल इधर दिए गए हैं आपको। और ये रियर व्यू मिरर काफ़ी अट्रैक्टिव। अब इसकी लाइट ऑन करके देख लेते हैं और इंजन साउंड सुन लेते हैं। तो इसकी लाइट दोस्तों, लाइट और इंजन साउंड तो आपने सुन ही लिया है। अब इसके प्राइस के बारे में बात करें हम, तो 1,65,000 रुपये इसकी प्राइस है ऑन रोड धार की। तो दोस्तों, कैसी क्या लगी आपको यामा की R15 V3 मोटो GP एडिशन, कमेंट करके मुझे जरूर बताएगा दोस्तों। और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों।